One eternity later. गाइस आज बारिश बहुत तेज हो गई है। अभी मैंने व्लॉग बनाना था आप लोगों के लिए, तो मैंने कहा चले बारिश में ही व्लॉग बना लें। Nice. अभी घर की तरफ मैं निकल रहा हूँ, बारिश बहुत ही तेज होगी, मेरी गाड़ी भी सारी खराब हो जाएगी। अभी मैंने बाहर जाने का प्लान था, मगर बारिश तेज की वजह से कैंसिल ही करना पड़ेगा, लागत तो ऐसा ही रहा मुझे। अभी आप लोगों को दिखाऊंगा काफी देर बाद में। बारिश A few moments later. बहुत तेज ही हो गई है। अभी भाग रहे हैं हम लोग बारिश की वजह से। तो भाई सारे कपड़े गीले गिरा दिए बारिश वगैरह से। अभी भाग ही रहे हम, तो अभी तक घर भी नहीं पहुंचे। बारिश काम नहीं। ओ भाई घर के अंदर भागो घर के। ओए ये अब तो भी घर आई के सारे कपड़ों की हालत देखे आप सब, मेरे बुरी हालत हो गई है मेरी। और अब मैं घर के अंदर जा रहा हूँ क्योंकि ये भी गीला हो Why are you crying? गया, मैं भी गीला हो गया। अब घर के अंदर ही ज्यादा सही है, तो बाकी कल के लिए काफी